भाई कहाँ जा रहा है इतने तैयार होके? तुझे नहीं पता जिम जा रहा हूँ, अब बॉडी बनवानी है। हाँ, पढ़ाई लिखाई जाए भाड़ में, तू जा जिम पहन ले। भाई कुछ तुम मेरे देख। हाँ बस आ गया यार, 10 मिनट हो गए भाई। हाँ बस आ गया भाई। ले भाई, खा तो सही, इसमें 15 ग्राम प्रोटीन है। सच में तो बहुत ही अच्छा है, तो बॉडी बन के ही रहेगी।